हेलो एवरीवन, आज हम जानेंगे वीजिंग का क्या मीनिंग होता है। वीजिंग मीन्स टू ब्रीथ नॉइसली, मीन्स शोर के साथ सांस लेना। इट अकर्स इफ यू हैव अ चेस्ट इलनेस, और ऐसा तब होता है जब कोई हमारी चेस्ट में प्रॉब्लम होती है, लंग्स में कोई प्रॉब्लम होती है। हिंदी में इसका मतलब होता है घर घर करते हुए सांस लेना, या सांस लेते हुए बहुत आवाज़ आना, जैसे सीटी बजती है इस तरह की एक आवाज़ आती है वीजिंग। जब बच्चे, काफ़ी बार आपने देखा होगा छोटे बच्चे सोते हैं तो ऐसी आवाज़ के साथ वो सांस लेते हैं, तो इसको हम कहेंगे वीजिंग।